Pyra Healing Gardens. It's a beautiful healing and holistic resort in Mhow, Madhya Pradesh. Sitting in the lap of nature, this peace-giving resort is surrounded by Sumeru Hills and offers the most amazing views. I was blessed enough to visit it last September and explore it for myself. Hospitality struck my heart with kindness, and surprisingly, I didn't feel like it was a getaway. It really felt like I was home to my own place. This beautiful place amidst the nature made me do some peaceful thinking, explore myself deeply, and let me see through my life more clearly. It was an experience I wouldn't ever want to forget. An experience I call divine. There are three pyramid rooms on each floor, and everything about them screams peace and good energy. Stepping into these rooms for the first time, my attention was taken by its ceiling, which is in the shape of pyramid. They don't use normal beds here. They use floor bedding, as it is believed that most of the pyramid's cosmic energy is concentrated at the base of the pyramid, and that's close to the floor. The rooms are big with floor windows, an air conditioner, a TV and shelves. And that's what you like away from home, living in this minimalism. The washrooms are homely, welcoming, and you'd feel very close to nature with all that greenery and stone. I absolutely love the concept, especially the lighting. It's perfect for clicking a mirror selfie. And there are these white spaces for your stuff to be kept very nicely and neatly. Stepping out of the room, I lost myself in the nature. The sitting area is a perfect spot for an evening cup of tea. The scenery in front of you will take your breath away. It's that beautiful. And not just from one spot. There's this small swing section which can completely hide you and lets you be lost in your own world. Another spot is the balcony upstairs, standing where you could bask in the sunlight, engulfed by the fragrances of the flowers, which are impossible to not notice. I told you, this place is a heaven. When you're living under a pyramid, you're bound to feel a positive energy inside you, and it's a concept one should definitely experience. That it offers, you'll be surprised to find an entertainment zone, the sports room, which is equipped with various indoor games and other activities of interest. The ceiling again, I'm sure, will cool off your mind if you're not winning. Sounds like a perfect getaway, right?
Well, there's more to the relaxation you get here with some of the best therapies Pyra offers. I also got to meet the owners of the Pyra Healing Gardens, and they were the most positive and genuine personalities I have ever sat in conversation with. Today I have with me the man and woman behind this divine experience called Pyra Healing Gardens, Mr. Avi Gupta and Mrs. Divya Gupta. So I have a few questions for you today. सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगी कि पायरा हीलिंग गार्डन्स बनाने का आइडिया आप लोगों को कैसे आया? एक्चुअली हम लोग का ड्राई कंस्ट्रक्शन का काम है जहाँ पर हम लोगों के लोगों का ड्राई कंस्ट्रक्शन का काम करके देते हैं। तो बेतुल में हम लोग को अपॉर्चुनिटी मिली एक पिरामिड बनाने के लिए और वहाँ पर हम लोगों ने ब्रह्मऋषि पत्नी जी का एक मेडिटेशन और वो मैंने प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया। जब मैंने एक डेढ़ साल उसको प्रैक्टिस किया तो मुझे लगा मेरी लाइफ में बहुत ही पॉजिटिविटी बहुत सारे चेंजेस आ गए और मुझे लगा कि सारे चेंजेस पॉजिटिविटी को लोगों के साथ शेयर करना चाहिए। इसलिए हम लोगों ने पायरा हीलिंग गार्डन डाला कि लोग यहाँ पर आए मेडिटेट करें होलिस्टिक लिविंग करें। एंड व्हाई पायरा मतलब पायरा नाम क्यों रखा गया है? ये पायरा मींस फायर एनर्जी इट्स कम फ्रॉम पिरामिड पायरामिड और पायरा हीलिंग गार्डन हम लोगों ने इसे रखा क्योंकि पिरामिड एनर्जी हीलिंग आपकी बॉडी एंड माइंड की हीलिंग एंड गार्डन आप देखेंगे कि आपको आप पिरामिड में रहेंगे तो आई लेवल पे आपको गार्डन ही दिखेगा। तो ऑक्सीजन लेवल दिन के टाइम पे ज़्यादा होता है तो आपकी बॉडी ऑटोमेटिकली हील होना शुरू हो जाती है। Living a city life which is often ruled by our work time, gym time and strict meals, one does not have to worry about finding healthy food here. From breakfast to dinner, you'll have people to serve you with the most delicious of meals that really tastes like home-cooked food. After a very satisfying lunch, I went downstairs to see the therapy rooms and spent my noontime learning about them. So I'm outside this therapy room in Pyra Healing Gardens. लोकेशन टैंक ये बहुत ही यूनिक थेरेपी है और इंडिया में सिर्फ तीन जगह ही है, एक बॉम्बे में है, एक पूना में है और एक बेंगलोर में है। चौथी हम लोगों ने डाली है। बेसिकली फ्लोटेशन टैंक को सेंस डेप्रिवेशन टैंक भी बोलते हैं जिसमें आप पानी में फ्लोट करते रहते हैं, डूबते नहीं। तो जब आप बिस्तर पे भी सोते हैं तो आपकी मसल्स टेंशन में होती है लेकिन जब आप फ्लोटेशन टैंक में होते हैं तो आपका पूरी बॉडी रिलैक्स होती है। और यहाँ पर आप एक घंटे का कभी सेशन लेते हैं तो शायद 15 मिनट के स्ट्रगल के बाद में आपको जो टाइमलेसनेस की फीलिंग हो जाती है, मतलब आपको टाइम का पता नहीं चलता, आपको वेट का पता नहीं चलता, आप सब कुछ ब्लैंक हो जाता है और वो जो फॉर्म होता है मेडिटेशन का बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस होता है। आपने मुझे बहुत सारे एक्सपीरियंसेस के बारे में बताया, तो कोई ऐसा आया जिसकी लाइफ ही पूरी चेंज हो चुकी है मेडिटेशन से या फिर उतने अच्छे हेल्थ बेनिफिट्स हो गए उनको? कुछ टाइम पहले हमारी फैमिली आई थी और वो मेरे ख्याल से 30 से 35 टैबलेट्स रोज कंज्यूम करती थी उनकी बीमारियों के लिए। उनको हाइपरटेंशन, बीपी, डायबिटीज, पोस्ट कीमो ट्रीटमेंट चल रहा था, ब्लड कैंसर का ट्रीटमेंट चल रहा था और बहुत ही परेशान थे। लेकिन वो 3 दिन के यहाँ पर आए थे और 3 दिन जब वहाँ पर रुके उनको बहुत ही रिलैक्स लगा और फिर उन्होंने अपना एक्सटेंशन कराया स्टे का और फिर उन्होंने मेडिटेशन यहाँ पर किया। बहुत ही मिरेकल आप बोल सकते हैं क्योंकि दवाइयाँ ऑलमोस्ट सारी बंद हो गई। नॉर्मल जो 3-4 दवाइयाँ थी 30 दवाइयों से उनकी सिर्फ 3 दवाइयाँ हो गई और 40 दिन वो टोटल यहाँ पर रुके और जब यहाँ से जा रहे थे
तो बहुत ही पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, बहुत एनर्जी लेवल अलग था. और जब वो आए थे और जब जा रहे थे, उसमें दिन और रात का डिफरेंस था. और उनकी वाइफ के लिए तो जैसे यहाँ का बेस्ट गिफ्ट था, बिकॉज उनके हस्बैंड मतलब जो संदीप जी थे, उन्होंने 6 ईयर्स तक ना शेव करा था ना हेयर कट करा था. तो जब वो ट्रिम करा के आए और शेव वेव कटवा के आए, तो जब एंटर हुए तो हम लोगों के सबके मुंह से एकदम से निकला वाह. तो ये उनकी वाइफ के हाथ में आंसू थे और उन्हें मुझे हग करा और बोला कि थैंक यू दिव्या, ये मेरी लाइफ का सबसे बेस्ट गिफ्ट है पायरा पर आकर. कि मैं उनको इतने सालों से बोल रही थी आप ट्रिम करो, आप शेव करो, उन्होंने नहीं करा, बट यहाँ के पॉजिटिविटी ने उन्होंने ये एक्सेप्ट करा और उन्होंने फिर ये उनको बेस्ट गिफ्ट किया. यहाँ मेडिटेशन जो हम लोग फॉलो करते हैं वो हम लोग अनापानासति मेडिटेशन फॉलो करते हैं, जिसमें जस्ट बी विथ योर ब्रेथ, अपनी सांसों के साथ रहिए. और इसमें जो पोस्चर है वो आप कोई भी कंफर्टेबल पोस्चर में बैठ सकते हैं, जिसमें आप मोस्ट कंफर्टेबल हो. और नॉर्मली जो हम लोग पोस्चर सजेस्ट करते हैं, हम लोग इस तरह का पोस्चर सजेस्ट करते हैं क्योंकि 10% हाथ से आपकी एनर्जी निकलती है, 10% आपकी पैर से निकलती है और 80% आपकी आंखों से निकलती है. तो बेसिकली हम लोग जब आँख बंद करते हैं और उस तरह से लॉकिंग करते हैं तो एक एनर्जी सर्किट बन जाता है, क्योंकि आप अपने आप को हील कर रहे हैं, आप अपना अपनी एनर्जी के लिए मेडिटेशन कर रहे हैं. तो बेस्ट पार्ट ये है कि यहाँ पे यंगस्टर्स आते हैं, जब वो यहाँ का कॉन्सेप्ट समझते हैं तो जब वो गिफ्ट करते हैं, जैसे अभी यहाँ पर एक फैमिली है तो उन्होंने मुझे बोला कि ये हमें हमारे बेटे ने गिफ्ट करा हमारी एनिवर्सरी पर यहाँ का स्टे. तो लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं कि पेरेंट्स को यहाँ पर रिजुवेनेशन के लिए और होलिस्टिक लिविंग के लिए डे गिफ्ट कर रहे हैं. सो इट्स आई थिंक इट्स द बेस्ट गिफ्ट. लोग आए जिन्होंने बोला कि हम लोग यहाँ पर नहीं आ सकते, लेकिन हम लोग पिरामिड की जो कॉस्मिक एनर्जी है उसको कैसे एक्सपीरियंस कर सकते हैं, या पिरामिड के अंदर हम लोग अपने घर पे ही कैसे मेडिटेट कर सकते हैं. इसके लिए हम लोगों ने पायरा हट, इसका छोटा वर्जन इंदौर में ऑलरेडी बनाया हुआ है जो कि सैम्पल की तरह है, जिसका कॉन्सेप्ट है कि कभी आपके छत है तो आपकी छत पे आप पिरामिड बना सकते हैं. छोटा बड़ा छत की साइज के ऊपर डिपेंड करता है और उसके अंदर आप रह सकते हैं, मेडिटेट कर सकते हैं, सो सकते हैं. और कोई सिर्फ मेडिटेशन में इंटरेस्टेड नहीं भी है तो उसके लिए भी हम लोगों ने इसको बिजनेस मॉडल में कन्वर्ट किया हुआ है, जहाँ पर पायरा हट में हम लोग 4 बेसिक चीज़ें लोगों को देते हैं. एक पिरामिड जो इसका बेसिक है, फिर हम लोग लैंडस्केपिंग हम लोग का बहुत डेंस होता है, फिर एक WC टॉयलेट वॉश एरिया, और चौथा जो हम लोग देते हैं किचन पेंट्री और गज़ीबो देते हैं, जहाँ पर लोग अपना कुकिंग कर सकें, बारबेक्यू कर सकें. और ये बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट में हम लोग प्रोवाइड करते हैं, जितना क्लाइंट का बजट है उसी बजट में हम लोग फिट करते हैं, क्योंकि हम लोग का ऑब्जेक्टिव पैसा कमाना नहीं है, बेसिकली कॉस्मिक एनर्जी और मेडिटेशन को प्रमोट करना है. इसलिए हम लोगों ने पायरा हट भी डाला है. This place turns dark and private. They have 3 pyramid rooms to offer for a night stay. For people like me who stayed the day and wanted to go back, convenience is an issue. It's not great if you're coming here with a personal vehicle, but since I did not, booking a cab is out of question because even finding an auto was a hard task. Traveling at night on the lightless roads of small town like Mhow is even harder and less safer. But finding people who are good at heart is easier in small towns. And this is exactly what journeys bring to you. Meeting decent people, exchanging good thoughts, exploring new lands, pushing your limits, and finding that serenity lying inside you. Pyra gave me all of that and even more. And as they say, it's never a goodbye. So it's a see you again to this beautiful heaven.